बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। बहुत सारी मोटरसाइकिलों में सुबह के वक्त जब उनको स्टार्ट करते हैं इंजन से एक्स्ट्रा नॉइस आती है, एक्स्ट्रा आवाज़ आती है और कुछ देर बाइक जब स्टार्ट रहे या कुछ देर बाइक को चलाने के बाद वो आवाज़ खुद ब खुद ठीक हो जाती है। अगेन जब आप उसको 2 से 3 घंटे के लिए कहीं पर खड़ा करते हैं तब आप बाइक को स्टार्ट कर फिर आवाज़ आने लग जाती है। तो इस आवाज़ को कैसे ठीक करना है इंतहाई कम बजट में सारी की सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। अभी बाइक तो ये चल के आई है लेकिन उसके बावजूद स्टार्ट करने के बाद मैं आपको इसके इंजन की नॉइस चेक करवा देता हूँ। आवाज़ आपने चेक की। अभी हमने क्या करना है, मैग्नेट साइड कवर तो खोल लिया है, इसका मैग्नेट खोलना है और हेड का ये वाला केस खोल के इसकी टाइमिंग चैन चेक करनी है। अमूमन ये फॉल्ट जो है टाइमिंग चैन का होता है या फिर टेंशनर रॉड का होता है। इन दोनों में से एक चीज़ का होता है। इस बाइक में कौन सा फॉल्ट निकलता है आपके सामने ट्रेस करते हैं। एक तो इस बाइक के मैग्नेट के सील और छल्ले लिए गए हैं। दूसरे नंबर पे इसका टेंशनर रॉड हम चेक कर लेते हैं। यहाँ से आप इसको अगर जो प्रेस करेंगे ये इसका है टेंशनर रॉड। अगर जो ये नीचे की तरफ प्रेस हो रहा है तो ये खराब है। अगर जो ये यहाँ से प्रेस करने से नीचे की तरफ मूव ना करे तो ये बिल्कुल ठीक है। इसको तब्दील करने की जरूरत नहीं है। फिर इसकी टाइमिंग चैन आपको रिप्लेस करनी पड़ेगी। टाइमिंग चैन और रोलर गोट मैग्नेट सील छल्ले। अब सबसे बड़ी इसमें प्रॉब्लम है इंजन ऑयल की। एक तो इंजन ऑयल वक्त पे तब्दील नहीं होता इस बाइक का रीज़न ये है कि बहुत सारा कार्बन है और ये भी पॉसिबल है कि इस बाइक के अंदर जो इंजन ऑयल है वो 2 नंबर डलता है, रिफाइंड ऑयल डलता है जो कि पहले से इस्तेमाल शुदा होता है। उसके अंदर लुब्रिकेशन कम होती है जिसकी वजह से इंजन के अंदर कार्बन भी बहुत ज़्यादा पैदा हो रहा है और इंजन के जो पार्ट्स हैं वो भी ख़राब हो रहे हैं। इस केस को खोलने का मकसद ये है कि इस केस से भी ऑयल की लीकेज थी जिसकी वजह से इसको हमने खोल लिया है और इसका जो ये जैन है ये हमने नया डाल, इसका जैन ख़राब है। जिस जगह पे टाइमिंग चैन फिट होती है बहुत सारा कार्बन था। पेट्रोल के साथ जगह को हमने जितना अच्छे से हो सकता है वॉश करने की कोशिश किया और काफ़ी हद तक ये वॉश भी हो चुका है क्योंकि इसमें कार्बन काफ़ी सारा था। सर्किट प्लेट भी आप देख सकते हैं ये भी काफ़ी हद तक क्लीन हो चुकी है। अभी सबसे पहले तो इस इंजन में हम टाइमिंग चैन फिट करेंगे। यहाँ से आप टाइमिंग चैन ईजीली फिट कर सकते हैं। 78 नंबर का सिलेंडर हो या 90 CM का हो तो उसमें टाइमिंग चैन जो है 84 लिंक की डलती है। ये जो लिंक होते हैं ये 84 लिंक होते हैं। टाइमिंग चैन फिट करने के बाद हमने बड़ा रोला फिट करना है। रोलर बोल्ट भी लगा लेना है और बोल्ट के अंदर एक सिल्वर की वर्शल होती है वो आपने चेक कर लेनी है, वो ठीक हालत में होनी चाहिए, अदरवाइज यहाँ से ऑयल की लीकेज भी हो सकती है। टेंशनर रॉड जो है वो पहले वाला ठीक है, लीक नहीं है। इसकी जस्ट हमने रबड़ चेंज कर दी है। रबड़ चेंज करने के बाद इसको भी हम फिट कर रहे हैं।
सील छल्ले जब भी किसी भी बाइक की टाइमिंग चैन आप फिट करें, अगर पहले वाले ही सील छल्ले आप फिट कर देंगे तो ऑयल की लीकेज होगी। बेहतर ये है कि जब भी टाइमिंग चैन वगैरह डालें या सर्किट प्लेट खोलें, मैग्नेट सील छल्ले आपको ज़रूर रिप्लेस करने चाहिए। क्रॉनलीफॉन कंपनी के मैग्नेट सील छल्ला किट है मुकम्मल, जिसमें एक अदद सील है, 2 अदद स्क्रू हैं और इसके छल्ले भी हैं। ये मुकम्मल किट आती है। इसकी क्वालिटी भी बहुत ही शानदार है और कीमत भी इंतहाई मुनासिब है। क्रॉनलीफॉन कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप परचेज करना चाह रहे हैं तो क्राउन ई शॉप आप विजिट करें। अगर आपको 15% डिस्काउंट चाहिए तो डिस्काउंट कोड वाली जगह पे आप लिखेंगे PBR 15 ऑफ, तो 15% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और पाकिस्तान के किसी भी शहर में क्रॉनलीफॉन कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप मंगवा सकते हैं। जब भी किसी भी पुरानी बाइक के मैग्नेट सील छल्ले आप रिप्लेस करें तो हल्की हल्की स्मथ बाउंड लगाना ज़रूरी है, अदरवाइज़ लीकेज के चांसेस होते हैं, क्योंकि बाइक पुरानी होती है। पहले भी आपने देखा इस पर बहुत सारी स्मथ बाउंड लगी हुई। मैग्नेट भी मुकम्मल तौर पे फिट हो चुका है। अब हमने इसकी टाइमिंग स्प्रॉकेट जो है वो फिट करनी है, लेकिन उससे पहले आपने हेड गेम चेक कर लेनी है। ये बिल्कुल फ्री हालत में होनी चाहिए, डांसिंग पोजीशन में होगी तो आप जितनी मर्जी अच्छे से टाइमिंग फिट कर लें, टाइमिंग आउट हो जाएगी, पहले किक पे ही वाल टेढ़े हो जाएंगे। इस चीज़ का आपने खास तौर पर ख्याल रखना है। मैग्नेट को यहाँ से हमने टॉप पोजीशन पे ले आए। ये जो टी का मार्क है इंजन केस के मार्क के बिल्कुल बराबर होना चाहिए। उसके बाद स्प्रॉकेट के ऊपर यहाँ पे एक मार्क आपको नज़र आ रहा होगा, इस मार्क को हमने हेड के इस मार्क के बराबर रखना है। यहाँ से आप देख सकते हैं टाइमिंग जो है बिल्कुल 100% ठीक फिट हो चुकी है। यहाँ पे मैग्नेट के ऊपर जो टी का मार्क है इंजन केस के मार्क के बराबर है और यहाँ पे स्प्रॉकेट के ऊपर जो मार्क है हेड केस के मार्क के बराबर है। अब हमने मैग्नेट को घुमाना है। ये बोल्ट्स वाले जो होल्स हैं जो केम के ऊपर होते हैं वो बिल्कुल बराबर आ जाएंगे और फिर हमने इसके बोल्ट्स लगा देने हैं। ये देखें तीनों होल जो हैं बोल्ट वाले वो बराबर आ चुके हैं। 3 बोल्ट्स हैं, तीनों को हमने बराबर टाइट कर देना है। दोस्तों जब आप अपनी बाइक को सुबह के वक्त स्टार्ट करें और इंजन से आवाज़ आए और कुछ देर स्टार्ट होने के बाद आवाज़ खुद ब खुद ख़त्म हो जाए तो आपकी बाइक में भी टाइमिंग चैन का प्रॉब्लम हो सकता है। मैग्नेट सील छल्ले रिप्लेस करने हैं और इंशाल्लाह ताला मसला जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अभी इस बाइक की हमने टाइमिंग चैन जो है वो मुकम्मल तौर पर रिप्लेस कर दी है। स्टार्ट करने के बाद इंजन का साउंड आपको चेक करवाते हैं। जी तो फ्रेंड्स इंजन की आवाज़ जो है अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ओके हो चुकी है। ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।